नमस्कार। जाती हुई सर्दियां और गर्मियों की आहट हमें बदलते मौसम की जानकारी दे रही हैं, पर यह करवट लेता मौसम कभी-कभी हमें परेशान भी कर देता है। देखिए ना, इस समय जिधर देखो उधर ही सर्दी और फ्लू से परेशान लोग नजर आ रहे हैं। कुछ लोग ऐसे में एलोपैथी दवा का सहारा लेते हैं, तो कुछ होम्योपैथी और आयुर्वेदिक दवाओं का। पर अगर हम आपको एक ऐसा आसान सा तरीका बताएं जिससे सहजता से न केवल आप बीमार पड़ने से बच जाएं, बल्कि अगर बीमार पड़ भी जाएं तो बहुत ही आराम से आप उससे बाहर निकल जाएं। देखिए, सर्दी और फ्लू वायरल इन्फेक्शन के कारण फैलता है। इसका फैलाव ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन यानी संक्रमित व्यक्ति के खांसने, छींकने, कॉन्ट्रैक्ट ट्रांसमिशन यानी संक्रमित जगहों को छूने जैसे कई वजहों से हो सकता है। इसके साथ ही अगर व्यक्ति की इम्यूनिटी कमजोर है तो बार बार बीमार पड़ने की संभावना भी बनी रहती है। ऐसे में हमें बाहर जाते समय मास्क पहनना चाहिए, बाहर से आते ही हाथ धो लेने चाहिए। थोड़ा नींबू, आंवला का सेवन भी फायदेमंद हो सकता है। अगर जुकाम या खराश है तो भाप लेना भी एक अच्छा उपाय सिद्ध हो सकता है। आइए अब जानते हैं एक्यूप्रेशर में ऐसे कौन कौन से पॉइंट हैं जिनकी सहायता से आपको न केवल सर्दी जुकाम में फायदा मिलेगा, बल्कि आपकी इम्यूनिटी भी मजबूत हो जाएगी। तो सबसे पहला पॉइंट है LI4। यह पॉइंट हमारे हाथ की पहली उंगली और अंगूठे के बीच में स्थित होता है। इसके बाद बारी आती है LU7 की। यह पॉइंट हमारी कलाई के पास अंगूठे के नीचे की ओर होता है। स्टमक 36, घुटने से थोड़ा नीचे, यह पॉइंट हमारी इम्यूनिटी और ऊर्जा बढ़ाने में मदद करता है। अगला पॉइंट है GV14। यह गर्दन के पीछे होता है। यह बुखार, ठंड लगना जैसी परेशानियों को कम करता है। वैसे तो आपको इन पॉइंट्स पर मैग्नेट लगाने से ज़्यादा फायदा मिलेगा, पर अगर आपके पास अभी मैग्नेट नहीं है तो आप इन स्थानों पर हाथ से 2 मिनट सुबह और 2 मिनट शाम दबाएंगे तो भी आपको आराम मिल जाएगा। आप अगर एक्यूप्रेशर की किट लेना चाहते हैं तो आप हमसे 8219753694 पर संपर्क कर मंगवा सकते हैं। इसमें मैग्नेट, प्रोब जैसी कई चीजें हैं जो खराब नहीं होती और आप जरूरत के समय इनका बार बार उपयोग कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोई विशेष बीमारी के संबंध में हमसे कंसल्ट करना है तो भी आप 8219753694 पर हमसे 11 बजे से 1 बजे के बीच में परामर्श कर सकते हैं। अगर आप एक्यूप्रेशर जानना और सीखना चाहते हैं तो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर फ्री क्लासेस देख सकते हैं। थैंक यू।